हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर जो आपका डायल पैड साउंड होता है उसे आपको ऑन कराना हो तो कैसे करा सकते हैं, आज इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो चलिए आज वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो में सिंपल सिंपल स्टेप रहने वाले, जिन्हें फॉलो करके आप अपने फ़ोन के अंदर जो आपका डायल पैड साउंड होता है उसे आप ऑन करा सकते हैं। तो चलिए आज वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं, हमने अपना डायल पैड ओपन किया और इसमें आपको जो भी साउंड है, कोई भी साउंड सुनाई नहीं देता है। अगर इसे ऑन करेंगे तो इसके लिए आपको सबसे पहले चलना होता है अपने फ़ोन की सेटिंग में। तो सेटिंग में आ जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से आपको ऑप्शन मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इसमें आ जाना है आपको। इसमें आने के बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है। डायरेक्ट नीचे आने के बाद यहाँ से आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको डायल पैड टोन मिल जाती है, इसे आप यहाँ से ऑन करा देंगे। जैसे आप इसे आप यहाँ से ऑन करा देंगे। ऑन कराने के बाद आप अपना डायल पैड ओपन करेंगे, डायल करेंगे कोई भी नंबर, आपका डायल पैड साउंड ऑन हो चुका है। तो इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर आपका डायल पैड साउंड होता है उसे आप इनेबल करा सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। मिलते हैं आपसे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।